बच्चों, ये हमिंग बर्ड है। हमिंग बर्ड को हिंदी में हमिंग बर्ड ही कहते हैं। हमिंग बर्ड यानी कि हमिंग बर्ड। बच्चों, ये बैट है। बैट को हिंदी में चमगादड़ कहते हैं। बैट यानी कि चमगादड़। बच्चों, ये पिकॉक है। पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। पिकॉक यानी कि मोर। बच्चों, ये आउल है। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। आउल यानी कि उल्लू। बच्चों, ये पिजन है। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। पिजन यानी कि कबूतर। बच्चों, ये क्रो है। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। क्रो यानी कि कौवा। बच्चों, ये पैरेट है। पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं। पैरेट यानी कि तोता। बच्चों, ये स्वान है। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। स्वान यानी कि हंस। बच्चों, ये स्पैरो है। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। स्पैरो यानी कि गौरैया। बच्चों, ये ऑस्ट्रिच है। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ऑस्ट्रिच यानी कि शुतुरमुर्ग। बच्चों, ये फ्लेमिंगो है। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। फ्लेमिंगो यानी कि राजहंस।